ये दादी एक दिन घर बनाने का सोचती है। नैस तो जंगल से लकड़ियां काटती है। हाथी अपनी पीठ पर उन लकड़ियों को रखकर दादी तक पहुंच जाता है। फिर दादी और हाथी मिलकर धीरे धीरे एक सुंदर लकड़ी का घर तैयार करते हैं। घर बनने के बाद दोनों बहुत खुश होते हैं। एक दिन दादी और हाथी दूर से पानी भरकर ला रहे होते हैं। तभी अचानक समुद्र में बड़ी लहर उठती है और उनका बना प्यारा घर बहाकर ले जाती है। जब दादी लौटती है और टूटे घर को देखती है तो उसकी आंखों से आंसू निकल आते हैं, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।